ब्लाम एयर ड्रॉप की न्यू अपडेट में डॉग्स कोइन आप फ्री में कमा सकते हैं। कैसे आपने अर्न करनी है वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को सेव कर लीजिएगा और अगर अभी तक ब्लाम को नहीं ज्वाइन किया तो कमेंट में एयर ड्रॉप लिख देना, लिंक सीधा आपके डीएम में भेज दूंगा। तो दोस्तों आप ड्रॉप गेम जैसे ही प्ले करेंगे यहाँ पे आपको डॉग्स भी नजर आएंगे और जस्ट आपने इस पे क्लिक करना है और आप इसको कलेक्ट करेंगे। ऊपर आप देख रहे हैं जैसे जैसे मैं ड्रॉप गेम प्ले कर रहा हूं तो मेरे डॉग्स कॉइन बढ़ रहे हैं। तो जैसे ही ये गेम फिनिश हुई है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, बैलेंस में जाके देख सकता हूं तो मैंने अभी तक $0.4 ड्रॉप गेम से अर्न कर लिया है। तो यहाँ से आप प्ले करके रिवॉर्ड अर्न कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कर ली, वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच गाइस।